मास्टर साहब हाँ एक ठो कपड़ा सियक रहा और खूब तड़कता भड़कता सीधो बिहान जाकर लड़की देखा है। चलो ठीक है, तू टेंशन ना लियो। पीछे वो बताई, नाप दियो पहले नंबर। इतना बड़ा रही कुर्तवा? हाँ इतने बड़ा रही। अच्छा ठीक है, पहले नंबर कंधक नाप दियो तो बताई। फिर काका वही का करत हो यार काका? का तेरी बहू बहुत खांसी आवत है बहुत बाबू। खाती आवत है, चुपाई मार के खड़ा रहने ना पाओ नहीं ले मिली। खड़ा रहो बताए, चल रुक जा, हाथों खाद नाप दे दी तो हाथ। हाँ नाप लो बाबू। यार काका कहाँ गए भैया? काका ये का करत हो? नीचवा उतरो भैया। हम जान ही नहीं पाए थे बाबू को कहाँ मुड़ के चला आए थे बाबू। अच्छा से नाप ले बाबू। हाँ चुपाई मार के खड़ा रहो तो मैं नाप लिया, नहीं तो अब बुराई हो, ये बात याद रखे रहो। यार काका फिर कहाँ चला गया मार के? ए काका वह का करत हो? का करी बाबू बहुत खांसी आवत है भैया, बहुत परेशान, जान ही नहीं पाए थे कैसे मुड़ के वह चला गए। कैसे उड़ के तू चला जाओ तो तुम्हारे नंबर उड़ंकू खांसी तुम्हारे नंबर के मैंने आवत है। रुका बताई कर न पा दियो पहले चुपाई मार। काका अरे कहाँ गया मार दे? ए काका वह का करत हो यार? का बच्चा हम जान नहीं पाए थे कैसे मुड़ के चला गए वहरियन। अब से नाप लो भैया। एक काम करो, हम तुहार नाप वाप ना ले पाए, तू जाओ अपने लड़का कहीं कुर्तक नाप लेके भेज दियो, ठीक है? नहीं नहीं बाबू अब से नाप लो बाबू, अब से नहीं उड़ब। नहीं उड़बा? नहीं उड़बा। अच्छा चलो ठीक है, तब नाप ले दी। हाँ नाप ले लो। अरे यार काका फिर वह का करत हो मर्दे? अरे हम जान ही नहीं पाए बाबू, हम कैसे है चलाए बाबू। कैसे तू चलायो? हम जान ही नहीं चुपाई पाए। मार के एकदम एकदम पैसे दहिया टाइट के खड़ा रहो कि उड़े ना दम से। ठीक है ठीक है। हाँ चलो इसे खड़ा रहो चुपाई मार के तो बताइए। अरे यार काका है काका ये का करत हो? का करी बाबू हाई लाग नापे लागो बस हमारे हाई लाग, हम जान ही नहीं बन कैसे चला। खब ऐसे खासत खासत हुआ तो चुपाई मार के खड़ा रहो, हमारे देने नाप आप ना ले मिली यार। वह का करत हो? है नीचे उतरो मर्द साहब। अरे बाबू हम जान ही नहीं बन कैसे मुँह पर चला गए। कैसे ऊपर चला गए हो? हम नहीं जान बन एक काम बाबू। करो, तू जाओ अपने लड़का भेजो कुर्ता लेके तो बताइए। नहीं बाबू अब से नाप लियो जा। नहीं नहीं तू जाओ बताइए। नहीं अब से नहीं, अब नहीं उड़बा, अब से उड़बे नहीं कर हाँ रुक जाता हाँ नहीं उड़ा। ए काका खड़ा हो, खड़ा हो बताइए, खड़ा हो। बाबू हम नहीं जान पाए थे। ना जान पाते तुरंत अपने लड़का जा भेजो, उठो कुर्ता लेके भेजो। अब तो हर हम नाम नहीं पाए, जाओ भागो भागो भागो। इनके बाल गिरा कैसे मरते सामी आ जाए ना तो हमारा पूरा टाइम बर्बाद हो जाए। अरे यार ये तो हम सब कहाँ चल मारे मरते ऊपर कहाँ आई गए यार? नहीं हम जान पाए बाबू, नहीं जान पाए? चढ़ी हम जान ही नहीं पाए। अच्छा भागो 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 भागो, तुरंत भागो तुरंत भागो, जाओ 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 जाओ। अरे बेटी को कब डालवा के मार गई